नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल और इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में एक नई समस्या के बारे में बताऊंगा। यह समस्या समरसीबल मोटर और स्टार्टर के साथ में आ रही है। समरसीबल मोटर स्टार्टर से चल रही है। स्टार्टर को बंद करने के बाद मोटर बंद हो रही है, स्टार्टर भी बंद हो जाता है, लेकिन उसके अंदर जो एक कंडक्टर लगा होता है, ये देखिए इस टाइप का स्टार्टर है, इसमें यह कंडक्टर लगा होता है। देखिए ये वाला, ये देखिए ये कंडक्टर, यह मोटर बंद करने के बाद और स्टार्टर ऑफ करने के बाद भी खिड़खिड़ खिड़खिड़ करता रहता है, यानी चालू रहता है। ऐसी समस्या कब आती है? स्टार्टर खराब है या फिर मोटर खराब है, मोटर जल गई है या फिर मोटर में कोई दूसरी प्रॉब्लम है, इस वजह से इसका कंडक्टर खिड़खिड़ाहट की आवाज़ करता रहता है, चालू रहता है। इतना नहीं, इसके वायर को भी डिस्कनेक्ट कर देते हैं, फिर भी यह चालू रहता है, खिड़खिड़ाहट की आवाज़ करता रहता है। केवल एक वायर को डिस्कनेक्ट करने पर यह चालू रहता है। दोनों वायर को डिस्कनेक्ट कर देते हैं तो यह बंद हो जाता है, लेकिन बार बार वायर को डिस्कनेक्ट करना, कनेक्ट करना यह संभव नहीं है। इसलिए आपको समस्या का पूर्ण रूप से निदान होना जरूरी है। चलिए हम समझ लेते हैं। ऐसी समस्या तब आती है जब मोटर बॉडी अर्थ हो जाती है, लीकेज हो जाती है, या फिर मोटर के केबल में जो ज्वाइंट लगा हुआ है वो कहीं से लीकेज है, करंट लीकेज होता है। उस कंडीशन में जब यहाँ के वायर को डिस्कनेक्ट कर देते हैं, न्यूट्रल के वायर को डिस्कनेक्ट कर देने के बाद भी यहाँ पर खिड़खिड़ाहट की आवाज़ करता रहता है। यदि आप फेस के वायर को डिस्कनेक्ट कर देंगे, उस कंडीशन में इसकी आवाज़ बंद हो जाती है। यदि इसका न्यूट्रल केबल डिस्कनेक्ट करते हैं, फेस लगा रहता है, तो कंडक्टर में फेस डायरेक्ट किसी न किसी तरह से पहुंच जाता है और यह अर्थ मोटर से ले लेती है। या केबल कहीं से लीकेज है, कहीं से टच है, या फिर मोटर जल गई है, या फिर केबल, मोटर की केबल कहीं बॉडी में उसके टच हो गई है, कट गई है। उस कंडीशन में इस तरह से समस्या आती है। यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको मोटर की केबल को चेक करना है, जहां पर ज्वाइंट लगे हुए हैं। कच्चा टेप, पक्का टेप मारना चाहिए आपको। यदि आप केवल कच्चा टेप लगा देते हैं या फिर केवल पक्का टेप से आप इस तरह से ज्वाइंट लगा देते हैं, उस कंडीशन में लीकेज हो जाता है और वहीं से अर्थिंग पाने लगती है। उस कंडीशन में स्टार्टर खिड़खिड़ की आवाज़ करता रहता है। आपको यह सब चेक करना है। यदि मोटर बॉडी अर्थ हो जाती है, जल जाती है, फिर भी ऐसी समस्या आती है। यदि केबल लीकेज हो जाती है, फिर भी ऐसी समस्या आती है कि इसके वायर को डिस्कनेक्ट करने के बाद यहाँ से फेस मिल जाता है। इसको एक वायर को डिस्कनेक्ट करेंगे, केवल न्यूट्रल को, तब यदि दोनों वायर को डिस्कनेक्ट कर देंगे, निकाल देंगे, तो ऐसी समस्या नहीं होती है। लेकिन बार बार करना ये संभव नहीं होता है। तो आपको समझ लेना चाहिए कि या तो केबल लीकेज है कहीं से, या फिर मोटर जल गई है। तब ऐसी समस्या आती है कि मोटर बंद होने के बाद, स्टार्टर ऑफ होने के बाद भी कंडक्टर खिड़खिड़ाहट की आवाज़ करता रहता है।